Hey guys, welcome back to my channel. This is Anand and you're watching Physics Craze. So in today's video, this video will gonna be very special and on public demand, I thought ki main apne jitne bhi views hai use share karu. How did I prepare for the exam and what was my strategy to attempt the test series as well as exam. So in this video, main us sare points ko discuss karne jaunga ki how to attempt the paper in the correct way according to me. And for that, using that way, you can also save a lot of time. And using those method also, you can practice it during test series. और आप देखोगे कि when you are using that method, तो आपके mind में rush भी बहुत कम होगा. You will get enough time to attempt the paper as much as possible. And you will also see कि आपका correction mistake भी बहुत कम हो रहा है, calculation mistake. So without wasting too much time, let's get started. So this is Anand and welcome back to my channel. If you haven't subscribed my channel yet, then do subscribe it. So we'll move ahead with the paper pattern. As we know that in IIT's JAM paper, we have three sections. हमारे पास कितने sections होते हैं? Three section A, B and C. Now in section A, what we have 30 questions. In section B, we have 10 questions and in section C, we have 20 questions. It means total 60 questions. हमें time कितना मिलता है? 3 hours. 3 hours means 180 minutes. So if you are thinking to attempt all of the questions, so you will get on an average 3 minutes for each question. Okay. Now in section A, we have MCQ type question, जिसमें 1/3 negative marking भी होती है. So in section A, from question 1 to 10, हम लोग के जितने भी questions है, that will carry 1 marks each. From question 11 to 30, यानी total 20 questions, ये कितने marks carry करते हैं? 2 marks. So section A itself carries how many marks? 50 marks of paper. Total 50 mark कौन carry करता है? Section A. Now in section B we have 10 questions. सारे के सारे question MSQ type के होते हैं, it means multiple selective question. It means maybe more than one or all options will be correct. Okay, so you have to check all the options कि कौन कौन से options correct है. Each question carries 2 marks. It means यहाँ पे section B total 20 marks का weightage रखता है. So in section C we have 20 question and these are of NAT type, numerical answer type. It means आपको statement दिया होगा question का, you have to solve it और उसका final answer आपको निकाल के उसमें enter करना पड़ेगा using mouse and virtual keyboard और उसके नीचे number pads भी होते हैं, numeric pads, उसका use करके. So यहाँ पे देखो, from question 1 to 10 आपको 1 mark के questions मिलेंगे सारे and from question 11 to 20 सारे के सारे 2 mark के question मिलेंगे. So here we can say section C जो है, it carries 30 marks of weightage. So here the paper will be of 100 marks totally and for that we'll have 180 marks. So I'll also gonna be talk about the time management, how to divide time, which section we should solve first. Just watch the video till the end and I'm damn sure that you will get a better idea how to attempt the paper to get a maximum output. Okay, aap log apne accordingly apna koi bhi ek naya method bana sakte ho, but just see how I did it. So for section B and C there is no negative marking or for section A we have 1/3 of marking. 1/3 of marking ka matlab, agar aapka 1 mark ka question hai, aap ise wrong karte ho, to ye marks to gaya hi gaya, extra minus 1/3 marks jayega. Aur agar 2 mark wala question hai, wo agar aapka wrong ho ja raha hai, to ye marks to gaya hi gaya, extra minus 2/3 wo log usme add kar denge, minus 2/3. ठीक है, तो बहुत ज़्यादा ध्यान से सोच समझ के क्वेश्चंस करना. सो लेट्स मूव अहेड विद द नेक्स्ट स्लाइड. टोटल मार्क्स इस सेक्शन कैरी एज वी डिसाइड और एज वी डिस्कस कि सेक्शन ए कितना कैरी कर रहा है. सेक्शन ए कैरीज टोटल ऑफ 50 मार्क्स, सेक्शन बी कैरीज टोटल ऑफ 20 मार्क्स एंड सेक्शन सी कैरीज टोटल ऑफ 30 मार्क्स. ओके, सो दिस मच ऑफ द वेटेज इस सेक्शन हैज इन द पेपर. सो अरे मैंने लिखा हुआ था, चलो आगे बढ़ते हैं. बेस्ट वे टू अटेम्प्ट द पेपर. नाउ द मेन पॉइंट विल बी हियर. द पॉइंट विच आई विल बी गोना शेयर इज ओनली अकॉर्डिंग टू मी एंड आई हैव फॉलोड द सेम फॉर सेवरल टाइम्स. यू हैव टू प्रैक्टिस
सॉरी हाँ गाइज, यू हैव टू प्रैक्टिस दिस मेथड फॉर सेवरल टाइम ड्यूरिंग योर टेस्ट सीरीज, ताकि आप लोगों को अच्छी तरीके से इस चीज़ की प्रैक्टिस हो जाए टाइम मैनेजमेंट की। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान रखना। नाउ व्हाट वी हैव टू कंसिडर, वील हैव 180 मिनट्स एंड 60 क्वेश्चन, पहली बात। सेकंड की डोंट टारगेट टू कवर ऑल क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस को करने के लिए रश मत करो, जस्ट डू दोज क्वेश्चंस फर्स्ट विच यू आर 100% कॉन्फिडेंट विथ फॉर्मूला एंड कैलकुलेशन। आपको जिन जिन क्वेश्चन में लग रहा है कि 100% यू नो द फॉर्मूला एंड कैलकुलेशन, सो सबसे पहले वो क्वेश्चंस करो एंड स्टे काम एंड गिव योर 100%। सबसे पहले एकदम शांत बैठ के अपना 100% देना जितना भी आपसे हो पा रहा है, रश मत करना। रश कैसे नहीं होगा, लेट्स टॉक अबाउट दैट। फर्स्ट ऑफ ऑल अटेम्प्ट दोज क्वेश्चन विच कैरीज 2 मार्क्स, मीन्स पहले वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करो जिसके 2 मार्क्स है। अब देखो यहाँ पे हमारे पास सेक्शन ए में फ्रॉम क्वेश्चन 11 to 30 सारे 2 मार्क्स के हैं, इट मीन्स 40 मार्क्स टोटल यहाँ पे हमारा हो गया। नाउ सेक्शन बी में तो हमारे सारे 1 to 10 क्वेश्चन 2 मार्क्स के हैं, यहाँ पे कितना मार्क्स हो गया 20। एंड सेक्शन सी में वी हैव 11 to 10, दोनों पूरे के पूरे जो 10 क्वेश्चन है ईच कैरी 2 मार्क्स एंड दिस विल बी ऑफ 20 मार्क्स, टोटल कितना मार्क्स हो गया 80 मार्क्स। एंड आई एम गारंटिंग यू कि अगर आप लोग सिर्फ इतना 80 मार्क का भी क्वेश्चन अटेंड करके आओगे ना अच्छी तरीके से, एकदम शांत माइंड से और कैलकुलेशन वगैरह करेक्ट होगा, सो यू कैन आइदर गेट रैंक 1 ऑल्सो। बट पिछले कुछ ईयर्स में मतलब 2019-20 में इतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन हो गया है कि यू हैव टू स्कोर मोर देन 90 और समथिंग वेरी नियर टू 90, तो वहाँ पर रैंक 1 आना। बट यू कैन प्रोबेबली और वी से यू कैन श्योरली गेट रैंक विच इज़ लेस देन 10, इट मीन्स 1-digit रैंक। सो जस्ट सी इफ़ यू आर जस्ट अटेम्प्टिंग 2 मार्क्स ऑफ क्वेश्चन, अगर आप सिर्फ 2 मार्क के क्वेश्चन ही अटेम्प्ट कर रहे हो जिसमें निगेटिव नॉन निगेटिव सारे मिला के, तो आपके 80 मार्क के क्वेश्चन हो जा रहे टोटल। अब मैंने यहाँ पर ऐसा क्यों लिखा है, वाई रिटेन हीयर कि नो निगेटिव मार्किंग, बिकॉज निगेटिव मार्किंग में अगर आप रश करके सॉल्व करोगे सो देर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि कैलकुलेशन में मिस्टेक हो जाए और निगेटिव मार्किंग के वजह से आपका क्वेश्चन जो आपके मार्क्स है वो और भी कम हो जाए। सो फर्स्ट ऑफ ऑल फोकस कि जो निगेटिव मार्किंग वाले 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन नहीं है उन पे फोकस करो। सो व्हाट वी हैव नो निगेटिव मार्किंग में, वी हैव ओनली सेक्शन बी एंड सेक्शन सी। सो सबसे पहले आपका फोकस किस पर रहेगा, सेक्शन बी देन सेक्शन सी। लेट मी जस्ट एक्सप्लेन यू, टाइम मैनेजमेंट के साथ मैं बताऊंगा, मैं कुछ भी ऐसा हवे में नहीं बोल रहा हूं। अब बस इसको बहुत ध्यान से देखना। फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्व सेक्शन बी, बिकॉज इन दिस वी हैव टू चेक ऑल ऑप्शन दैट में कंज्यूम आवर टाइम, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। द सेक्शन बी इज़ ऑफ MSQ टाइप, तो हमें सारे ऑप्शन चेक करने पड़ते हैं। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनमें सारे ऑप्शन चेक करने पड़ते हैं, वरना ऐसा आ जाता है। देखो ABCD वी नो कि वी हैव 4 ऑप्शंस, तो अगर ऑप्शन ए करेक्ट है तो बी रॉन्ग होता है, कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट होता है। ऑप्शन सी करेक्ट है तो डी रॉन्ग होता है, बट स्टिल वी हैव टू चेक मिनिमम 2 क्या बोलते हैं स्टेटमेंट्स ना, हमको 2 स्टेटमेंट्स चेक करने ही पड़ेंगे। सो इट विल कंज्यूम आर टाइम। सो फॉर दैट वील फर्स्ट गो थ्रू सेक्शन बी, क्योंकि स्टार्ट में हमारे ऊपर प्रेशर बहुत कम होगा। सेक्शन बी में 10 क्वेश्चंस होते हैं, और अगर आप एक क्वेश्चन को ऑन एन एवरेज 5 मिनट्स देते हो तो यू विल सी कि आपके 50 मिनट्स सिर्फ सेक्शन बी में लगेंगे। 50 मिनट्स आपके पास टोटल कितने मिनट्स थे, 180, जस्ट सब्ट्रैक्ट 50, नाउ यू हैव ओनली 130 मिनट्स रिमेन। आपके पास 130 मिनट्स है अभी, और आप इसका टेंशन मत लो। अब देखो टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से कैसे हो रहा है। नाउ सी ऑल द 10 क्वेश्चन, बहुत ऐसे कम लोग होंगे जिनको 10 के 10 क्वेश्चन आ जाए। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स विल बी देयर जहाँ पे 7, 8, 6, 9 ऐसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे, सो वहाँ पे आपका कुछ ना कुछ टाइम बच जाएगा। आई एम जस्ट अज्यूमिंग कि मैक्स टू मैक यू विल टेक 50 मिनट टू सॉल्व सेक्शन बी। नाउ यू हैव डन विथ 20 मार्क्स, आपने 20 मार्क्स कंप्लीट कर लिया है, और आपने बहुत ही शांति से, यू विल सी व्हेन यू विल प्रैक्टिस मोर एंड मोर क्वेश्चंस और टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करोगे 50 मिनट्स में आपका सेक्शन बी ईजिली हो जाएगा। सो जस्ट प्रैक्टिस इट, क्योंकि जितना भी मैं ये मेथड बता रहा हूँ, ये तरीका बता रहा हूँ, आप यू कैन ओनली डू दिस बाय प्रैक्टिसिंग ड्यूरिंग टेस्ट सीरीज। सो लेट्स मूव हेड विद द नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट आफ्टर डूइंग सेक्शन बी यू हैव टू मूव अहेड विद सेक्शन सी, और सेक्शन सी में भी कौन सा, जिसमें 2 मार्क्स वाला क्वेश्चन है। ओके 2 मार्क्स, बिकॉज आवर स्ट्रैटेजी इज फर्स्ट टू कम्प्लीट 80 मार्क्स, जो 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन है बस वो। नाउ हियर सेक्शन सी क्यू, सेक्शन ए भी तो कर सकते थे, वाई
बिकॉज इन सेक्शन सी इट इज़ अ एनिटी टाइप क्वेश्चन, मतलब न्यूमेरिकल आंसर टाइप. वी हैव टू डू कैलकुलेशन, हमें फाइनल तक कैलकुलेशन करना पड़ेगा अपना आंसर फाइंड आउट करने के लिए. सो आंसर फाइंड आउट करने में इट विल टेक टाइम, इट विल ऑल्सो कंज्यूम सम टाइम. तो जो टाइम हम लोग एंड में देने वाले रश के टाइम पे, हम लोग को सबसे अच्छा स्ट्रेटेजी कि वी हैव टू सॉल्व दोज क्वेश्चन फर्स्ट. तो यहाँ पे यू हैव टू सॉल्व ऑल द क्वेश्चंस ऑफ एनएटी फर्स्ट विच कैरीज 2 मार्क्स. और इसको भी हम मैक्सिमम पकड़ ले रहे 50 मिनट्स. 10 क्वेश्चन है, 5 मिनट फॉर 1 क्वेश्चन. सो 50 मिनट्स यहाँ पे भी हो गया. 50-50 कितना हो गया, 100 मिनट्स हो गया टोटल. नाउ यू हैव 80 मिनट्स लेफ्ट एंड यू हैव कम्प्लीटेड 40 मार्क्स ऑफ पेपर. आपने 40 मार्क्स टोटल कम्प्लीट कर लिया है, वो भी बहुत ही कम टाइम, मतलब बहुत ही अच्छे से टाइम कंज्यूम करके और एकदम दिमाग शांत रख के, अपने कैलकुलेशन पे भी बहुत फोकस करके यू हैव कम्प्लीटेड 40 मार्क्स ऑफ पेपर. नाउ जस्ट मूव अहेड विथ सेक्शन ए, द लास्ट बट नॉट द लीस्ट सेक्शन ए. वाई आई हैव पुट सेक्शन ए एट द लास्ट, बिकॉज सेक्शन ए कैसा बहुत ईजी है. सेक्शन ए इज ऑफ MCQ टाइप, ओके. तो एक ऑप्शन ही सही होगा, वी नो. एंड यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी है. तो लास्ट में वी हैव 80 मिनट्स विच इज़ मोर देन 1 आवर. तो आपके पास अब कितना क्वेश्चन है, सिर्फ 20 क्वेश्चन हैं अटेम्प्ट करने के लिए. यू विल हैव ओनली 20 क्वेश्चन, इट मीन्स 4 मिनट पर क्वेश्चन. और आप देखो, वी हैव गिवन 5 मिनट फॉर MSQ, जिसमें 4 ऑप्शन हमें चेक करने थे, बट MCQ में तो वी नो कि एक ही ऑप्शन करेक्ट है, 1 ऑप्शन आउट ऑफ 4, वी नो दैट. सो इट मीन्स इट विल टेक लेस देन 4 मिनट. ऑन एन एवरेज वी आर कंसिडरिंग कि 4 मिनट्स लग जाएगा एक क्वेश्चन को. सो आप यहाँ पे 20 क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लोगे. नाउ द 80 मिनट्स, इट इज़ मोर देन 1 आवर, सो यू विल नॉट बी अंडर प्रेशर. आप देखोगे कि आपने बहुत सारे क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट कर लिए हैं सेक्शन बी एंड सेक्शन सी के. नाउ यू जस्ट हैव टू डू सेक्शन ए एंड ऑटोमेटिकली साइकोलॉजिकली आपके ऊपर प्रेशर बहुत कम होगा एट दैट टाइम. आपके पास सिर्फ 20 क्वेश्चन है, यू नो कि आई हैव टू जस्ट अटेम्प्ट दिस 20 क्वेश्चन ओनली. और कुछ एक्स्ट्रा घाई गड़बड़ में मत रहना, क्योंकि क्या होता है ना, स्टूडेंट्स ड्यूरिंग एग्जाम क्या होता है, वो बहुत ज़्यादा लालच में आ जाते हैं एंड दे जस्ट ट्राई टू अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चन. डोंट डू दैट. Just do these 40 questions only, you will going to bang on the exam. यार आप 80 marks के question attempt कर रहे हो, कितना भी गलत होगा you will get 65 or 70 plus. आपको 65-70 plus तो easily मिल जाएगा. तो in this time period you have done with all the 40 questions. आपने सारे के सारे 40 questions क्या कर लिए, attempt कर लिए. Okay, just let me rough it. आपने सारे के सारे 40 questions attempt कर लिए और आपने 80 mark का पेपर भी डन कर लिया ना. आपके पास कुछ टाइम नहीं बचा है. अगर आपने सारे 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो बी श्योर आपको पक्का कोई ना कोई अच्छी रैंक मिल जाएगी एंड यू विल गेट इनटू टॉप ऑफ द IITs. बट कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो हमें नहीं आते. जैसे MSQ में मान लो ओनली 6 क्वेश्चन आए, 7 क्वेश्चन आए. NAT में हमको 7-8 क्वेश्चन आए और इस MCQ में भी हम लोग को 15-16 क्वेश्चन ही आए. 4-5 क्वेश्चन ऑन एन एवरेज हटा दो, स्टिल वी हैव 20 मार्क्स. यार आपके पास 20 मार्क्स हैं अभी भी. कहाँ है, सेक्शन ए में फ्रॉम 1 to 10 क्वेश्चन और सेक्शन सी में यू हैव फ्रॉम 1 to 10 क्वेश्चन. एंड बिलीव मी यू विल गोइंग टू नोटिस दैट. आप कोई भी ईयर का पेपर उठा लो, सेक्शन ए और सेक्शन सी के ये जो क्वेश्चंस होते हैं बहुत इजी होते हैं, ठीक है. बट स्टिल आप अगर रश में करोगे तो इसमें कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाता है. कुछ कुछ क्वेश्चन तो ऐसे आ जाते हैं सेक्शन ए सेक्शन सी के इस पार्ट में जहाँ पे क्वेश्चन 1 मार्क कैरी करते हैं, डायरेक्ट आप देख कर आंसर लगा सकते हो. मीन्स थ्योरेटिकल होते हैं, यू जस्ट हैव टू सी द ऑप्शंस एंड यू हैव टू टेक द करेक्ट आंसर. सो हियर यू हैव अगेन 20 मार्क्स. अब इस 20 मार्क्स में आप मान लो ओनली 10 मार्क्स ही अटेम्प्ट किए, इस 80 में से आपने 60 मार्क्स ही अटेम्प्ट किया, तो इसमें का टाइम भी तो बच गया ना आपका ढेर सारा. और ये टाइम आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो. सो विद दिस स्ट्रेटेजी इफ़ यू आर प्रिपेयर्ड विथ एटलीस्ट 80-85% ऑफ सिलेबस, आप 80-85% ऑफ सिलेबस अगर कवर करते हो, सो यू विल श्योरली गोन अटेम्प्ट पेपर विच इज़ मोर देन ऑफ 70 मार्क्स. एंड बी श्योर, मैंने भी 70+, 72-73 मार्क्स का पेपर अटेंड किया था एंड आई गॉट 60.55. आई हैव डन सम सिली मिस्टेक्स. तो आप देखो 60+ मार्क्स तो आपको 101% आ जाएगा एंड यू विल गेट अ गुड IIT. सो दिस इज़ इट फ्रॉम माई साइड गाइज. इफ़ आपको ऐसा कुछ लग रहा है कि मैंने कुछ गलत सही बता दिया है तो डू कमेंट. और अगर आप लोग को ये बहुत हेल्पफुल लगा देन ऑल्सो डू कमेंट, लाइक दिस वीडियो एंड शेयर दिस टू जैम एस्पिरेंट्स, बिकॉज आई टेक रेगुलर लेक्चर ऑन डिफरेंट टॉपिक्स ऑल्सो. अंटिल देन बेस्ट ऑफ लक एंड टेक केयर.